गाइस आपका स्वागत है हमारी नई वीडियो में। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ आप कैसे अपने ट्रैक्टर से स्टंट कर सकते हैं इंडियन व्हीकल सिमुलेटर 3D के अंदर। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कस्टमाइज में जाकर मॉडिफिकेशन में जाके आपको ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन में क्लिक करना है। अंदर स्टंट मोड को ऑन करके सेव करके ड्राइव करना है। एंड देख लीजिए, अब देखिए इसमें कैसे स्टंट हो रहे हैं। आप इजीली स्टंट कर सकते हैं। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।